खबर राजनांद गांव से है, जहां पूर्व विधायक संतराम नेताम ने अपने कार्यकर्ताओं के साथ बड़े डोंगर से कोनगुड़ मार्ग की मरम्मत की मांग को लेकर कलेक्टर से मुलाकात की और ज्ञापन सौंपा। पूर्व विधायक ने कलेक्टर से कहा कि सड़क की जर्जर हालत के कारण ग्रामीणों और किसानों को आवागमन में भारी परेशानी हो रही है। सड़क पर बने गड्ढों पर पानी भरने से अक्सर सड़क दुर्घटनाएं भी हो रही हैं। कलेक्टर ने क्षेत्र की समस्याओं को गंभीरता से सुनते हुए आश्वासन दिया कि 1 सप्ताह के भीतर सड़क की मरम्मत का कार्य शुरू कराया जाएगा। इस अवसर पर पूर्व विधायक संतराम नेताम के साथ जिला पंचायत सदस्य जयलाल नाग, युवा कांग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष ललित सलाम सहित बड़ी संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता मौजूद रहे। कोंडा गांव से राजमन नाग की रिपोर्ट, TV1 इंडिया न्यूज।